कालका में 10 मिनट का ब्लैकआउट। एक सफल नागरिक सुरक्षा मॉक ड्रिल। भारत सरकार द्वारा पूरे देश में आयोजित इस अभ्यास का उद्देश्य है आपातकालीन या युद्ध जैसी स्थितियों में नागरिकों की तैयारियों को परखना। इस दौरान कालका में सभी घरों, दुकानों और सार्वजनिक स्थानों की लाइटें बंद रहीं। सड़कों पर वाहनों की आवाजाही सीमित रही। स्थानीय प्रशासन और नागरिकों ने इस अभ्यास में उत्साहपूर्वक भाग लिया। लोगों ने निर्देशों का पालन किया, लाइटें बुझाईं और जरूरी सावधानियां अपनाईं। प्रशासन ने इस सहयोग के लिए नागरिकों का आभार जताया। इस तरह के अभ्यास न केवल हमें आपात स्थितियों के लिए तैयार करते हैं, बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रति हमारी जागरूकता भी बढ़ाते हैं। सुरक्षित भारत, सशक्त भारत।